ये डोजर देखिए ढकला मार रहा है। ये माइंस एरिया है, ओपन माइंस है। ढकला मारने के साथ साथ में लेवल भी कर रहा है, देखिए। कमस्तू का डोजर है ये। इसमें इतना पावर है कि कितना भी मट्टी लोड रहेगा उसको आसानी से धक्का दे करके हटा सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, धक्का देने के साथ साथ लेवल भी कर रहे हैं, देखिए। डिवाइडर जैसा बनाया जा रहा है, इसको इसलिए बनाया जाता है कोई गाड़ी अनलोडिंग करने के टाइम में गाड़ी उधर ना जाए, क्योंकि पीछे खाई रहता है। देखिए माइंस एरिया।